बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। वसीम अनवर। वसीम अनवर बेटा, आपसे एक सवाल भी हमने पूछना है। आप हमें ये बताएं कि आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं जो कंप्यूटर से डाटा रिसीव करती हैं। ठीक है, शाबाश, स्टार्ट करेंगे। वेरी गुड, शाबाश। $53। वेरी गुड यार वसीम अनवर, शाबाश। ठीक है बेटा, इस हिसाब से आपका 50 से ऊपर स्कोर है, तो आपको 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश।